अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त आपका होस्ट शेख शहबाज आपको बर्ड्स लवर शेख शहबाज यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज और टिकटॉक अकाउंट से खुशामदीद कहते हैं। फ्रेंड्स, आज आपके साथ अपना घर का एक बहुत ही कम्पैक्ट और बहुत रिजल्टेड पेयर 16 नंबर उसका शौक आपके साथ शेयर करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक की मेहरबानी से तकरीबन 8-10 दिनों में इन सब पेयर्स के बच्चे मेरा छोटा भाई नवीद जो इस टाइम मस्कत में है उसके छत पे चले जाएंगे उड़ने के लिए। और इंशाल्लाह मेरे अल्लाह पाक की मेहरबानी से, अल्लाह पाक ने चाहा तो मेरे अल्लाह पाक की मेहरबानी से अल्लाह पाक अपना फजल फरमाएगा और बच्चे इंशाल्लाह मेरे अल्लाह पाक की मेहरबानी और मदद सामने आ रही तो बाजी हमें शाम तक इंशाल्लाह जाएंगे। तो ये वो कम्पैक्ट पेयर्स हैं जिनके बच्चे मैं दोस्तों को देता हूँ और जो मेरे दोस्त लेके जाते हैं उड़ाने के लिए। तो फ्रेंड, चलते हैं वीडियो की तरफ। ये हमारा 16 नंबर पेयर, इसको हमने पेयरिंग में सियालकोट के जो प्रोफेसर शाही साहब उनके घर का ये काले मुंह वाला ओरिजिनल पट्ठा इसको ब्रीड में रखा हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह इस ब्रीड की तकरीबन 5 से 6 पट्ठे पट्टियाँ हमारे पास ब्रीडिंग में काम कर रही है और अल्हम्दुलिल्लाह सुमा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक की मेहरबानी से सब बहन भाइयों के बच्चों की परवाज़ें शाम तक हैं। ये मेरे अल्लाह पाक का फजल है, मेरे अल्लाह पाक का एहसान है। तो ये इस मेल का पर माशाल्लाह बहुत ही कम्पैक्ट और बहुत ही रिजल्टेड कबूतर है। ये सब अल्लाह पाक का फजल, अल्लाह पाक का एहसान। फ्रेंड्स, आपको पता है ना तो मैं फिल्टर लगाता हूँ, ना तो मैं किसी वीडियो बनाने के लिए किसी पीस का अल्ट्रेशन करता हूँ, मैं कुछ भी नहीं करता। वो जैसे होते हैं मैं वैसे ही एज इट इज़ उनकी वीडियो आपके साथ शेयर करता हूँ। ये ओरिजिनल प्रोफेसर शाही साहब सियालकोट वाले उनके घर का काले मुंह वाला पट्ठा। एक सेकेंड, अब इसके साथ जो मैंने फीमेल अटैच की हुई है उसका शौक आपके साथ शेयर करते हैं। फ्रेंड्स, अभी आपके साथ 16 नंबर मेल उसका शौक शेयर किया गया। अब उसके साथ हमने ये अपने घर की ब्रीड हमने उसको खुद मेंटेन किया। 22 नंबर हमारे कबूतर हैं, टैडी कबूतर। तो इनकी जो बेस है वो चौधरी सखी मोहम्मद भट्टी साहब के कबूतर, ये वो वाले कबूतर हैं। तो इसका बहुत ही कम्पैक्ट और बहुत ही रिजल्ट है, तो इसका शौक आपके साथ शेयर करते हैं। फ्रेंड्स, ये हमारी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी नहीं, ये अल्लाह पाक की मेहरबानी से ये सारी मेंटेनेंस है। ये 22 नंबर कबूतर हमारे टैडी, इसमें बेसिकली ब्लड जो चौधरी सखी मोहम्मद भट्टी साहब के घर का 10 नंबर है, 41 नंबर है, 72 है और 88 नंबर। ये हमने 4 जो ब्लड लाइन है चौधरी सखी मोहम्मद भट्टी साहब की, वो हमने इसको मिक्सअप करके जाके से मेंटेन किया। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से इन सब कबूतरों की परवाज़ें शाम तक आ रही हैं। ये इस फीमेल का पर, या इस 22 नंबर फीमेल को हमने प्रोफेसर शाही साहब वाले काले मुंह वाले पट्टे के साथ अटैच किया। तो इनकी परवाज़ें अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से शाम तक आई हैं। इसके जूम ये फ्रेंड्स, आपको पता है मैं ना तो फिल्टर लगाता हूँ और ना ही मैं किसी पीस को वीडियो बनाने से पहले अल्ट्रेशन करता हूँ। ये 22 नंबर पट्टी। अब फ्रेंड्स, आपके साथ ये पेयर इकट्ठा छोड़ के इसका शौक शेयर करते हैं। फ्रेंड्स, ये हमारा 16 नंबर पेयर अल्लाह की मेहरबानी से बहुत ही कम्पैक्ट और बहुत ही रिजल्टेड पेयर है। ये प्रोफेसर शाही साहब सियालकोट वाले इनके घर के काले मुंह वाला पट्ठा और ये हमारे घर की अपनी मेकिंग टैडी 22 नंबर हमारे, जो बहुत ही रिजल्टेड और बहुत ही एंटीक कबूतर है। इसकी पट्टी हमने इसके साथ अटैच की है। माशाल्लाह बहुत ही कम्पैक्ट रिजल्ट के कबूतर है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अपने यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दिया करें। ये सब आप दोस्तों के प्यार, आप दोस्तों की मोहब्बत, आप दोस्तों की चाहत में नयाब से नयाब और कीमती से कीमती कबूतरों का शौक आपके साथ शेयर किया जाता है। फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगे तो सिर्फ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अपने यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दिया करें। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक अपने दोस्त अपने होस्ट शेख शहबाज उसकी इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।